वो आ रहा हो, हट जाओ। मंदिर बिल्कुल सेफ है गाइस, वहाँ देखो लाइट ऑफ है अब 2-4 दिन। और क्रेजी आ रहा है यार, यहाँ देखो। ओ क्रेजी भाई, ये तो तगड़ा ही है। जिसमें मत आओ, यहाँ बादल फट गया है बुरी तरह से। ये चॉकलेट ही चॉकलेट है यहाँ पर। अचानक पहाड़ी से काफी तेज शोर आने लगा। थोड़ी देर बाद देखा तो नाले में भयंकर बाढ़ आ गई। नाले का शोर सुनकर सभी लोग अपने अपने घरों से बाहर निकल गए। नाले में भारी मलबा और बड़ी बड़ी चट्टानें सड़क मार्ग से होती हुई खड्ड में बहती हुई नजर आई। लोगों के खेतों में भी नुकसान पहुंचा है, लेकिन हैरानी इस बात की है कि वहां पर मौजूद एक मंदिर को जरा भी नुकसान नहीं पहुंचा है। तस्वीरें हिमाचल प्रदेश के जनजातीय जिला लाहौल स्पीति की है। यहाँ जिस्पा में दोपहर के समय मशेरन नाले में भयंकर बाढ़ आ गई। बाढ़ के चलते बड़ी बड़ी चट्टानें और मलबा सड़क पर बहता हुआ नाले से खड्ड में और खड्ड से बाहर जाता नजर आया। लाहौल स्पीति की विधायक अनुराधा राणा ने बताया कि जिस्पा में नाले में बाढ़ आने की सूचना मिली है। प्रशासन के अधिकारियों को इस बारे में अवगत करवाया गया है। सड़क बहाली के लिए मशीनों को मौके के लिए रवाना किया गया है। उन्होंने स्थानीय लोगों सहित पर्यटकों से अनुरोध किया कि मौसम खराब की स्थिति को देखते हुए नदी नालों से दूर रहें। और अचानक आ गई गाइस, ऊपर से आया देखो यहाँ पे। क्रेजी क्रेजी रोड पूरा क्लोज हो गया ये ग्रिप के पास। और ओफ यार, अभी तो तगड़े आ रहा है ऊपर से यार। वो आ रहा हो, हट जाओ। ओ क्रेजी भाई, ये तो तगड़ा ही है। और अचानक आ गई गाइस, ऊपर से आया देखो यहाँ पे। क्रेजी क्रेजी बना होगा वीडियो चेक किया थे, टेप लगाया था, हाथ पकड़ा है यार। बुरी तरह से आ गया, अभी भी आ रही है। और तार तूर पूरे बिजली कट, सब बिजली सब कट हो गए। लाइट ऑफ है अब 2-4 दिन। और क्रेजी आ रहा है यार, यहाँ देखो। ओ यार, ये है ग्रिप के पास, वो आ रहा। मंदिर नहीं हिला, देख मंदिर बिल्कुल सेफ है गाइस, वहाँ देखो। जिसमें मत आओ, यहाँ बादल फट गया है बुरी तरह से। ये चॉकलेट ही चॉकलेट है यहाँ पर। ये देखिए, आप देख सकते हो बादल फट गया ऊपर। रोड पूरा क्लोज हो गया ये ग्रिप के पास। और ओफ तगड़े आ रहा है ऊपर से यार। वो आ रहा हो, हट जाओ। ओ क्रेजी भाई, ये तो तगड़ा ही है। और अचानक आ गई गाइस, ऊपर से आया देखो यहाँ पे। क्रेजी क्रेजी बना होगा वीडियो चेक किया थे, टेप लगाया था, हाथ पकड़ा है यार। बुरी तरह से आ गया, अभी भी आ रही है। और तार तूर पूरे बिजली कट, सब बिजली सब कट हो गए। लाइट ऑफ है अब 2-4 दिन। और क्रेजी आ रहा है यार, यहाँ देखो। ओ यार, अभी